आज की तारीख में उनको हमारे पास टाइम नहीं है, हमारे लिए टाइम नहीं है उनके पास, मुझको ऐसा लगता है। जहाँ तक सुरेश चंद्र राजन जी का सवाल है, बिकॉज येस्टरडे ऑल्सो वी हैड टू रिक्वेस्ट निजामुद्दीन रहीम साहब टू कम लॉन्ग एंड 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 रिप्लेस हिम। टुडे अगेन द सेम थिंग हैज हैपेंड। In fact, somehow you got a good rapport among the politicians, so they immediately ready to substitute one each other. Gee. So, but the only thing is that as far as we are concerned, let's be very clear, as far as this particular issue is concerned, this is a very disturbing issue and we have to solve it. This shows the malaise that there is in this country. Are bhai, you can't do this. We are in the 21st century, Pradeep ji, we are in 2024. Exactly, sir. For God's sake, what are you doing? I mean, 77 years have passed. 77 साल हो गए यार आजादी को, हो क्या गया है आप लोगों को? मतलब आई फाइंड दिस अनएक्सेप्टेबल। व्हाट इज हैपनिंग एट द मोमेंट इज एब्सोल्युटली अनएक्सेप्टेबल। और एक तरफ आप बोलते हैं हमने G20 समिट किया, अरे आपके G20 समिट में अगर कंजर्वेंसी वर्कर स्ट्राइक पे चले जाते, व्हाट वुड यू हैव शोन द G20 डेलीगेट्स? क्या दिखाते हैं आप हमको? अ स्टिंकिंग सिटी? व्हाट वुड यू हैव शोन? Now, what is the harm, sir, if you make these poor, the poorest of poor people, you know, permanent jobs? Is that right? You give them a life security. Pradeep ji, you give a security to the entire family. Pradeep that ji, something happens to them. Is that right? The law is there that their sons, or their daughters, their next generation can take place. You know, Pradeep, you are creating a next line of employment at the same time, because this is a very specific kind of employment. Pradeep and ji, you have promoted it. All the thing, because जो भी है उसको आपको प्रमोट करना चाहिए। प्रदीप जी, सुप्रीम कोर्ट हैज रूल्ड, सुप्रीम कोर्ट हैज रूल्ड, इट इज देयर राइट। यू हैव टू मेक देम परमानेंट एंड यू हैव टू गिव देम ऑल द बेनिफिट्स दैट ऑल परमानेंट वर्कर्स डिजर्व। और आप, यू हैव द वेयरविदऑल टू हायर मिस्टर मुकुल रोहतगी टू आर्ग्यू योर केस? आई एम शॉक्ड, आई एम एब्सोल्युटली शॉक्ड। What is going on here? Sir, BMC's expenditure on legal up, dekhoge, is astronomical. You'll get shocked this to see only one the case. Kind of sir, ढाई करोड़ रुपए they have on दो ढाई करोड़ रुपए खर्च दिए सिर्फ एक केस पे। बिल्कुल सर, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। इतने सालों में ना बाकी केसेस पे ना जाने कितने रुपए खर्च हुए होंगे। I mean, and most of the cases are actually not in favor of the most poorest of poor, or you know, right. You balance the rights that you talk about. The pillars, the four pillars of our constitution. Now, if you see all those kind of things, well, this particular incident also, the most people that you have to go out of the way to protect and secure their lives and their families and their future, you are doing everything to see that they don't enjoy anything of that. You see that they, you know, still live in those kind of circumstances and environment that shortens their life. They are always prone to all kinds of diseases. And yet, you don't have the basic facilities. They suffer from, there is no anti-venom around. They suffer from snake bites, scorpion bites, all sorts of other insects and all sorts of other creatures that they encounter in the manholes below, in the sewage lines below. Earlier, there was a guarantee given by this government itself that manual scavenging will come to an end. They said, we have got all these sewage cleaning machines, so human beings will not have to go down into manholes and sewers and clean them. What happened to that? Kya hua uska? Arre bhai, yahan pe aap gloves tak dene ko taiyar nahi hain, aapne uniform tak nahi diye hain, boots tak nahi diye hain, mask tak nahi diye hain, aur uske baad aap matlab kya kya apeksha rakh rahe hain aap? I find this very strange, Pradeep ji. I'm very disturbed at this. This is terrible, absolutely terrible what is going on at the moment. And by the way, this is true not just for the BMC. This is true for all municipal corporations all over the country, irrespective of whichever government is in power in that state. There is a bias. There is a clear-cut bias against all conservancy workers. And all that we are doing is paying lip service. And by the way, Pradeep ji, strictly between you and me, aap dekhiye, jahan tak is show ka sawal hai, ye conservancy workers ka to show hai, there will be hardly any viewers. I can assure you of that. क्योंकि लोग इंटरेस्टेड ही नहीं है। पीपल रिमेंबर कंजर्वेंसी वर्कर्स एज यू राइटली सेड व्हेन गार्बेज इज नॉट पिक्ड अप, तब याद आते हैं। ऑल द ओवरफ्लोइंग ऑफ द सीवेज, ओवरफ्लोइंग सीवेज ड्रेन्स एंड दैट्स राइट, दैट्स द डे योर लू डजंट वर्क, दैट्स द डे दैट यू रिमेंबर दिस, यू नो, योर प्लंबर एंड योर सीवेज वर्कर्स, देन यू वांट टू अर्जेंटली गेट देम बिकॉज़ यू कांट बेयर द काइंड ऑफ, यू कांट बेयर द स्टिंक, एंड लुक एट द स्टिंकिंग वे इन व्हिच यू आर ट्रीटिंग देम। यू स्टिंक, नॉट दीज वर्कर्स. These workers only smell, but the people
But the people who are doing this to them actually stink. Let's be very clear. And I personally feel Narendra Modi was sending a message down the line to everybody. You watch what happens now. Ab Narendra Modi ki third term aane dijiye, uske baad dekhiye kya hota hai. Main aapko fir bol raha hu, wo Narendra Modi ji ne pair dhoye hai na udhar, जो कंजर्वेंसी वर्कर है उसकी उसके जो पैर धोए, मेहतरानी के जो उन्होंने पैर धोए हैं, वो एक संदेश था, मैसेज था सभी आईएएस ऑफिसर्स के लिए, सभी बड़े बड़े अफसरान के लिए कि भैया सीधे हो जाओ. बट इसके बाद क्या होगा देखिए जी. कोई भी प्राइम मिनिस्टर नीड द गट्स एंड डिटर्मिनेशन टू इवन सिंबॉलिकली डू इट. नोबडी. द लास्ट पर्सन हु डिड वाज महात्मा गांधी. महात्मा गांधी एंड ही वाज नॉट प्राइम मिनिस्टर. ही वाज नॉट प्राइम मिनिस्टर. वही अपने वो झाड़ू लेकर अपने टॉयलेट्स को साफ करना, ये करना, वो करना. ही यूज्ड टू पिक अप नाइट सॉइल ऑफ एवरीबॉडी, यूज्ड टू क्लीन टॉयलेट्स. एग्जैक्टली. दैट्स इट. ही मेड हिज वाइफ आल्सो डू इट. बिल्कुल. और आफ्टर महात्मा गांधी आई थिंक इट वाज नरेंद्र मोदी जी. नो व्हाट यू नो ही मस्ट हैव बी हैविंग द हार्शेस्ट ऑफ क्रिटिक्स, बट टू डू दिस काइंड ऑफ अ थिंग, वॉश द फीट ऑफ अ कंसल्टेंसी वर्कर, आई मीन ही सेंट नॉट ओनली एग्जांपल अक्रॉस द नेशन बट अक्रॉस द होल वर्ल्ड. I doubt even any of the developed countries you have this kind of thing where the country's the, premier Pradeep ji, leaders these are the forgotten people. Let's be very clear. Bilkul, bilkul, sir. And hats off to Mr. Modi for remembering them and bringing them into focus. This is मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर आप जो मर्जी कह लीजिए, जैसे आपने कहा नरेंद्र मोदी के बारे में, लेकिन जहाँ तक नरेंद्र मोदी के फोकस का प्रश्न है, देश के लिए जो उनका ध्यान केंद्रित करने की जो उनकी एबिलिटी है, उसका कोई हाथ नहीं पकड़ सकता साहब. सीधी बात है. बाकी आप जो मर्जी कर लीजिए, कुछ भी कर लीजिए आप. There has been continuous and it's not first time that he's doing it and he's left it. Even when the Ram Temple जिस प्रकार से उद्घाटन कर रहे थे, जो लोग काम किए उन्होंने खुद उनको बुलाकर उनपे जो फूलों का वर्षा कर दिया था जी. He felicitated them, he showered them with flowers, he said you are the people who have done this. I mean ये कहीं नहीं हो गया था ना. देन उसके बाद बहुत सारे कंट्रोवर्सी इरप्ट हो गए. शाहजहान और ताजमहल के जितने वर्कर्स, उनके पैर और हाथ काट दिए थे, और ये मोदी जी है जो फूलों से इनका स्वागत कर रहे हैं उनको सेलिब्रेशन में. लेकिन सर जो फर्क है ना, गले लगा रहे हैं. प्रदीप जी, यू कांट कंपेयर द टू. लेट्स बी वेरी क्लियर, यू कांट कंपेयर द टू. एज आई हैव सेड ऑल अलोंग, एज आई हैव सेड ऑल अलोंग एंड आई हैव बीन सेइंग इट ऑल अलोंग, ताजमहल is a tomb, it's a graveyard. मकबरा है सर. But the actual हाथ काटने का हक तो नहीं जी. लेकिन प्रदीप जी मेरी पूरी बात सुन लेना सर. अगर if there is a monument to love, there is only one monument to love, which is one of the wonders of the world. That was the Ram Setu. The Ram Setu was built by Sri Ram and his companions, monkeys and bears and other people. And the Bhils to rescue the woman who was married to Sri Ram and the love of his life. He rescued her. Shah Jahan ne apni mari hui biwi ke liye ek Taj Mahal bana diya. Ne wahan par bhi Sri Ram ne un vanaron ka swagat kiya tha. Ji, jo vanar jo build jo bridge bandhe the unko swagat kiya tha. Unke haath nahi kaate the ki aap wapas ise bhi bana. Yaad haath kaate. तो ये एक सिंबल हो, चाहे मकबरा हो, ये कौन सा सिंबल है सर, मंदिर हो, हमारे जो जो है, सो हाउ इज इट अ सिंबल ऑफ लव. यस, आई रियली वुड लव टू नो. यस, वेयर द मैन हु डिजाइंड इट हैड टू रन अवे फॉर हिज लाइफ. ही वाज अ पर्शियन, ही रन अवे, दे कुडंट फाइंड हिम. आई थिंक पॉसिबली ही वाज मर्डर्ड एंड द वर्कर्स हु एक्चुअली मेड इट, दैट इज सेड दे यू नो दे हैड देयर हैंड्स कट ऑफ so that they could never make something like that again. So it depends on the intention of the leader. That's right. The leader's intent is here is absolutely clear what his intent is. मैं उनको गले से अपनाऊंगा, मैं उनका हाथ पैर धोऊंगा अपने ही हाथों से, उनके पूरे चरण को हम पूरे साफ कर देंगे. Now that is the intent. Which is the great. Guts of the leader to do that and which do it publicly. Which is great. But I hope Mr. Modi actually takes a look, or somebody in his office actually takes a look at what's been happening to the BMC conservancy workers and to the conservancy workers even in PMC, Pune Municipal Corporation, because they're also in the same boat and they are actually given their rights as workers. And the municipal corporation don't spend crores and crores of taxpayers' money to oppose even giving salaries to them. I hope
somebody in the Prime Minister's office actually wakes up to that effect. Anyway, we'll send them a mail again and tell them, hey, listen, on the one hand, we have a Prime Minister who washes the feet of a conservancy worker, and over here the conservancy workers are not even given the rights which are due to them. So there's something wrong somewhere. There's somewhat of a disconnect. There are some officers who think they are above the law, and I think that has to change. Right, at the moment with us from the BJP, Bharatiya Janata Party se is waqt hamare saath hai Vinayak Ambekar saab. Vinayak Ambekar saab, namaskar. Namaste, namaste. How are you, sir? How are you? Fine, fine, very well. Sir, kya ho gaya tha, sir? Humne suna ko police ka issue ho gaya tha. Kya ho gaya tha? मेरे बारे में? हाँ, कुछ हो गया क्या? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल. कांग्रेस कांग्रेस के लोग थे, कांग्रेस के लोग आंदोलन पे थे, सब हो गया अंबेडकर जी. तो I got confused. मैंने कहा क्या होता है, अगर कोई पुलिस का इशू हो तो हम लोग जाते हैं आपके पास, आपके साथ खड़े होने के लिए. मेरे साथ में नहीं हुआ था, अभी नहीं हुआ था, वो पुराना है, बहुत पुराना. 2014 से पहले आंदोलन किया करते थे, 2014 के बाद आंदोलन करना अंबेडकर साहब ने छोड़ दिया. अपनी सरकार आ गई इसलिए. अच्छा सर, सर ये बताएं, जहां तक मोदी जी का प्रश्न है, आज मोदी जी हैं जम्मू कश्मीर में, कश्मीर में हैं सर मोदी जी, कश्मीर वैली में, और उन्होंने एक बात कही है बहुत जबरदस्त तरीके से. एक तो वो शंकराचार्य हिल के नीचे थे, ब्यूटीफुल प्लेस, आई हैव बीन देयर. आप गए वहां पे? अगर नहीं गए तो जाना चाहिए सर वहां पे. वो मंदिर जो है ना ऊपर, इट इज सो ब्यूटीफुल, पूरा श्रीनगर शहर दिखता है वहां से. मोदी जी ने एक बात कही, बड़े पते की बात है. उन्होंने ये कहा कि पहले जितने भी कानून हुआ करते थे भारत के, भारतीय संविधान के जितने कानून होते थे, जिससे आपको रिजर्वेशन मिलती थी, ओबीसी रिजर्वेशन थी, दलित रिजर्वेशन थी, या शेड्यूल ट्राइब रिजर्वेशन थी, वो सारे कानून कश्मीर में लागू ही नहीं होते थे. अब जाकर के लोगों को बेनिफिट मिलना शुरू हुआ है. पहले द स्टेट गवर्नमेंट नेवर यूज टू अलाउ एनी बेनिफिट टू रीच एनीबडी. क्या कहेंगे इसके बारे में सर, विनायक अंबेडकर साहब बताएं. ये सत्य बताया उन्होंने, क्योंकि आर्टिकल 370 के जरिए उनको भारत के कोई भी कानून नहीं लागू होते थे, और कोई भी कानून आप उसका प्रीएम्बल देखेंगे तो दिस लॉ इज एप्लीकेबल टू होल ऑफ इंडिया एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर. ये सब हर एक कानून के प्रीएम्बल में सीधा लिखा जाता था, जो कि आर्टिकल 370 हटाने के बाद में ये जो स्पेशल स्टेटस था जम्मू कश्मीर का वो निकल गया. उसके वजह से वो जो प्रीएम्बल में हर कानून में जो एप्लीकेबल होता था वो अभी नहीं है. सो एवरी एक्ट इज एप्लीकेबल टू होल ऑफ इंडिया इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर. ये आज की स्थिति है. जबरदस्त. विनायक अंबेडकर साहब, अभी शाम को हम लोग ट्विटर देख ही रहे थे तो राहुल गांधी जी ने ऐलान किया. राहुल गांधी जी ने कहा पहला नौकरी पक्की आपका, ये राहुल का गारंटी, राहुल गांधी जी का गारंटी है कि कॉलेज से आप निकले और आपको 1 लाख पर ईयर का मैं गारंटी देता हूं, मैं अप्रेंटिस करके आपको अपॉइंट करूंगा, चाहे वो पब्लिक सेक्टर हो या कोई प्राइवेट सेक्टर हो. यू आर अश्योर्ड 1 ईयर ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड ₹1 लाख एज स्टाइपेंड. दैट इज नाउ डू यू थिंक इज अ गेम चेंजर, बिकॉज आप जहां जहां बीजेपी सरकार दुविधा में पड़ रहे, चाहे वो फार्मर्स इश्यू है, बोले कि राहुल गांधी गारंटी फार्मर्स को एमएसपी मिलेगा, राहुल गांधी गारंटी जाति जनगणना होगा, और अब दिस इज अ गेम चेंजर विनायक अंबेडकर साहब की आई एम एश्योरिंग यू एम्प्लॉयमेंट फॉर 1 ईयर. भले उन्होंने अग्निवीर का 4 साल के लिए ऑब्जेक्शन उठाया, बट 1 साल का गारंटी ले रहे बच्चों का. ये राहुल गांधी जी का कोई भी बयान कोई भी मतदाता सीरियसली लेता नहीं, क्योंकि मध्य प्रदेश में जब उनकी सरकार चुन के आई थी तब उन्होंने जैसा वो माधुरी जी दीक्षित जी का जो गाना था ना, 1 2 3 5 वो शायद आपके कैंडिडेट में बनने वाले इधर से अपने के साथ माधुरी दीक्षित जी. हाँ नहीं तो वो गाने के जैसा उन्होंने बोला था हाथ करके, 1 2 3 गुनी आप गिनिए और 10 बोलते टाइम मैं आपको पूरे जो भी मैंने प्रॉमिसेस किए वो दे दिए रहेंगे. तो वो कोई भी प्रॉमिस आज तक उन्होंने ऐसा जो बोला है हर स्टेट में, तो सबको मालूम हो गया है कि ये चुनावी बहाने हैं और इनको कोई भी उसका सीरियसनेस नहीं है. आप ये उनके एक बारे में ही नहीं है, उनके जो नानी जी थी इंदिरा जी गांधी, उन्होंने भी गरीबी हटाओ का नारा दिया था, मगर जब नारा दिया तो वो पॉलिटिकल स्टंट था. नानी नहीं सर, दादी जब उनकी उन्होंने नारा दिया तो उनके अगेंस्ट जो लोग खड़े हुए थे उनको डिमोट करने के लिए, उनको
हराने के लिए उन्होंने नारा दिया था, ना कि उसका कोई प्लान बनाया था। तो राहुल जी भी जो भी आश्वासन देते हैं उसका कोई भी पुख्ता सबूत, पुख्ता प्लान, कोई भी उसका थॉट किया हुआ, थॉट प्रोसेस डाला हुआ कोई भी प्लान ऐसा उनके पास नहीं है, ना तो उनका कोई बजट है। मोदी जी हरदम बोलते हैं जो भी प्रॉमिस आप करते हैं तो उसकी लागत कितनी है, वो कहाँ से आएगी और वो कितने दिन तक आप दे सकेंगे, इस सब का हिसाब तुम्हारे पास होना चाहिए, ऐसा कोई भी हिसाब उनके पास नहीं है। वो आज इतने डेस्परेट हो गए हैं कि प्रॉमिस करने के लिए, और वो कोई भी प्रॉमिस जो मन में आता है वो जो उनको लिख के दिया जाता है वो प्रॉमिस करते हैं। लेकिन अंबेडकर साहब एक चीज बताएं, जहां तक मोदी जी का सवाल है, देखिए साहब वहां तो कोई आर्गुमेंट है नहीं, जिस प्रकार मोदी जी ने एक ट्रांसफॉर्मेशन किया, सुधारीकरण किया है पूरे के पूरे हिंदुस्तान का। लेकिन कभी कभी क्या होता है, जैसे अभी अभी आपके आने के पहले वो मिलिंद रानडे साहब थे, वो हमारे जो बीएमसी है उसके कंजर्वेंसी वर्कर्स के वो प्रेसिडेंट है। अब क्या होता है कि मोदी जी ने तो भाई आपको भी याद होगा कैसे कंजर्वेंसी वर्कर्स के उन्होंने पैर धोए थे अपने हाथों से, लेकिन यहां पर जो अफसर शाह हैं दे आर स्टिल अगेंस्ट ऑल द पीपल हु आर वर्किंग एट दैट लेवल। आज भी उनको हक नहीं मिल रहे, सुप्रीम कोर्ट में चला गया उनके खिलाफ, सुप्रीम कोर्ट तक केस लड़ा है सर बीएमसी ने। आप खुद सोचिए 2-2.5 करोड़ रुपए स्पेंड किए, दे हायर्ड सच एक्सपेंसिव लॉयर्स लाइक मुकुल रोहतगी एंड अदर्स कि भाई इनको नौकरी नहीं मिलनी चाहिए। आप मुझे बताइए सर, वक्त नहीं आ गया है क्या? मुझे ऐसा लगता है कि थर्ड टर्म में शायद मोदी जी इसके बारे में कुछ करेंगे कि जितने अफसर शाह हैं हर जगह पर हु आर ट्राइंग टू प्रिवेंट मिस्टर मोदी स्कीम्स फ्रॉम बीइंग इंप्लीमेंटेड, आपको लगता नहीं उसके खिलाफ कुछ एक्शन होना चाहिए? अंबेडकर साहब होना चाहिए, क्योंकि ये जो कंजर्वेंसी वर्कर्स है उसके लिए मोदी जी ने एक स्कीम ड्रॉ किया है, और उसमें उनका भी मनसा यही है कि देयर सेकेंड जनरेशन शुड नॉट बी फोर्स टू ज्वाइन देयर प्रोफेशन। एक पहला रूल है उस कानून के अंतर्गत, उस स्कीम के अंतर्गत उनके लिए एक वेलफेयर बोर्ड तैयार किया गया है, और उनको अल्टरनेट जो एम्प्लॉयमेंट है या अल्टरनेट कोई भी रोजगार का साधन है वो देने के लिए प्रोविजन किया गया है उसमें। और दूसरा उनका जो एक खास योजना है कि ये जो कंजर्वेंसी का काम है इसपे मैकेनाइजेशन को ज्यादा जोर दिया जाए, और मैकेनाइजेशन के वजह से उसके जो हजार्ड्स है वो कम किए जाए, ऐसा उनका प्रयत्न है। तो ये बाबू लोग जो है ये स्कीम लागू नहीं होने देते, तो इसके लिए मोदी जी कोई ना कोई उपाय जरूर थर्ड टर्म में निकालेंगे, मुझे मुझे पूर्ण विश्वास है ऐसा होगा ही। क्योंकि देखिए साहब ऐसा है कि जो मेन स्कीम्स हैं वो तो दिखती हैं हर जगह पर दिखती हैं, कई कई जगह पे ऐसा होता है कि जो छोटे लोग होते हैं बेचारे, अब उनका कोई सुनवाई नहीं है, कोई उनको दिखता नहीं है, इसलिए वो मिस हो जाते हैं, मेरा मेरा ये कहना है। बट एज फार एज मिस्टर मोदी इज कंसर्न, हैट्स ऑफ टू हिम, ही माइक्रो मैनेजेस। मैंने एक चीज़ देखी है, मतलब वी मेट हिम द फर्स्ट टाइम इन 2003 व्हेन ही वाज चीफ मिनिस्टर ऑफ गुजरात, आई स्टिल रिमेंबर ही रिमेंबर्स एवरीथिंग, एक एक चीज उनको याद रहती है कि मैंने यहां पर यह बोला था, ये मैंने इधर किया था, ये मैंने इधर किया था, विच इज फैंटास्टिक। बट डू यू थिंक द सिस्टम हैज नाउ गियर्ड अप टू सी दैट वॉट एवर मिस्टर मोदीज विजन इज दैट शुड बी इंप्लीमेंटेड? अंबेडकर साहब ऐसा है कि सालों साल पुराना जो सिस्टम है उसको गियर अप होने के लिए कोई समय तो देना पड़ेगा। बाबू लोग का एक रहता है कि उनके मन में एक धारणा ऐसी रहती है कि ये पॉलिटिशियंस तो क्या 5 साल के लिए आए हैं, ये चले जाएंगे मगर हम तो इधर ही रहेंगे, ये बात वो पहले बोल के भी दिखाते थे। मगर जैसे मोदी जी ने सेकंड टर्म लिया तो ये जो अप्रोच था बाबू लोग का वो झटके से बदल गया, क्योंकि उनको मालूम हो गया कि यही आदमी वापस आया है, ये अभी अपने को छोड़ेगा नहीं। तो जैसा भी उनको मालूम पड़ेगा कि मोदी जी ही तीसरे टर्म में आए हैं, तो उनको सर्वाइवल के लिए क्यों ना हो, अपने मन के अगेंस्ट क्यों ना हो, उनको ये काम करने पड़ेगी। फैंटास्टिक विनायक अंबेडकर साहब, मोदी जी हैज ऑलवेज सेड दैट महिला सशक्तिकरण इज द मोस्ट अपमोस्ट इन हिज माइंड, और उसके लिए बहुत सारी चीज किया एट द टॉप लेवल, यानी महिलाओं को ड्रोन्स चलाना सीखना, ड्रोन्स महिलाओं को ताकि खेतों में उसका उपयोग हो जाए फर्टिलाइजर्स डालने के लिए, वहां से लेके कॉम्बैट जहां आर्म्ड कॉम्बैट है वहां पर महिला को सशक्त कर दिया, महिला को इंक्लूड कर दिया, बॉर्डर्स में महिला को उन्होंने फील्ड कर दिया है, और गाय
जो वाराणसी के गांव में जाके उन्होंने गिर गांव महिलाओं को दे दिया, बोले कि महिला इसे अपने अकाउंट में दूध 17 लीटर दूध देगी, गोबर है महिला अपने अकाउंट, यानी गरीब से लेके टॉप लेवल तक महिला को सशक्त करने का नारी शक्ति वंदन अधिनियम। बट कांग्रेस का कहना कि क्राइम्स अगेंस्ट वुमन इज ऑन द राइज, क्राइम्स अगेंस्ट वुमन, कानपुर के दो बच्चे, 2 साल के बच्चे, कानपुर ब्रिकन गैंग रेप एंड शी वॉज हैंग बिकॉज जस्टिस नॉट प्रोवाइडेड, पुडुचेरी में नाउ योर ब्रुटैलिटी, बोले कि 4 लाख क्रिमिनल इंसिडेंट्स हैव टेकन प्लेस इन 2022 एंड 31,000 ऑफ दैट इज रेप्स ऑफ वुमन। विनायक अंबेडकर साहब, मोदी जी, महिला सशक्तिकरण, नारी शक्ति वंदन अधिनियम सब कुछ है, बट क्राइम्स अगेंस्ट वुमन आर नॉट कमिंग डाउन, इट्स स्टिल इंक्रीजिंग। अंबेडकर साहब, ये जो लॉ एंड ऑर्डर ये सब्जेक्ट है, ये स्टेट और सेंटर दोनों का सब्जेक्ट है, दोनों को इसके लिए जो अमल बजाव है, अमल है, उसका करना पड़ेगा ये कानूनों का। और उसमें ऐसा है कि ये जो मेंटेलिटी है ये तो समाज में रहेगी, समाज में हर आदमी कोई साफ सुथरा रहेगा ऐसा तो हम पकड़ के नहीं चल सकते, तो ऐसी मेंटेलिटी जो है उसको सख्त से सख्त सजा मिले, जल्दी से जल्दी उसका उस केस का निर्णय हो, इसलिए उन्होंने जो प्रावधान लाने थे वो लाए हैं। मगर फिर भी आप देख रहे हैं कि संदेश खाली जैसी घटना इसी देश में घटती है और उसको पॉलिटिकल सपोर्ट भी मिलता है, तो मोदी जी अकेले क्या करेंगे? ऐसा जब संदेश खाली जैसा वह सालों साल जो अन्याय चल रहा था उसको स्टेट की मशीनरी यदि सपोर्ट करती है, वो जो गुनहगार है उसको जांच एजेंसी को हस्तांतरण करने में रोकती है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट तक जाती है, तो ये भी एक वास्तव है ना अपने देश का। डेमोक्रेसी इस देश में इतनी ज़्यादा हो गई है कि गुनहगारों को प्रोटेक्शन देने के लिए पॉलिटिकल पार्टी सामने आती है, तो इसको क्या करेंगे मोदी जी, आप भी बताओ। लेकिन अंबेडकर साहब, जब ये बात सामने आती है संदेश खाली की, तो कांग्रेस और उनके जितने अलाई हैं वो उंगली उठाते हैं मणिपुर पे, वो कहते हैं कि साहब मणिपुर में तो महिलाओं का वस्त्र हरण करके उनको पूरा घुमाया गया, फिर उनके साथ सामूहिक बलात्कार हुआ वगैरह वगैरह वगैरह, और वहां पर मोदी जी कभी गए नहीं, मणिपुर में आज तक नहीं गए, और मणिपुर के बारे में सुनो उन्होंने सिर्फ एक ही बार बोला, और इस घटना के 78 दिनों बाद सिर्फ 1.5 मिनट के लिए उन्होंने कोई बातचीत की, तो इसके बारे में क्या कहेंगे सर आप? क्या मणिपुर देश का हिस्सा नहीं है? मणिपुर भी तो देश का हिस्सा है सर। नहीं, ये जो लॉ एंड ऑर्डर जो है वो देश का गृह मंत्री देखता है, देश के गृह मंत्री इमीडिएटली 3 दिन तक मणिपुर में रह के आए हैं, और मणिपुर का जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम जो है वो एथनिक प्रॉब्लम है, जिसमें प्रधानमंत्री ने डायरेक्टली कोई स्टेटमेंट देना कोई कम्युनिटी के अगेंस्ट या फॉर जाना जैसा होता है, तो इसलिए उन्होंने खुद को अलग रखा था। मगर जो स्टेट मशीनरी है, जो सेंट्रल मशीनरी है, वो पूरी काम करे इसके ऊपर उनकी खुद की निगरानी थी। I thought it was a different problem, sir. Ethnic problem कम और ड्रग प्रॉब्लम ज्यादा है वहाँ पे। सबसे बड़ी तो ड्रग प्रॉब्लम है, इट इज द लार्जेस्ट यू नो हेरोइन प्रोड्यूसिंग एरिया आफ्टर वेनेजुएला, उसके बाद नंबर 3 एरिया यही है पूरी दुनिया का। बराबर है, उसमें बर्मा है, उसमें चाइना है, सो मेनी इन्वॉल्वमेंट्स आर देयर, ऑल द शान हिल्स एंड द शान रेबल्स ओवर देयर, द केरन रेबल्स ओवर देयर, दे आर यूजिंग देयर एंटायर एरिया टू प्रोड्यूस द टू फोर्स एवरीबॉडी टू प्लांट पॉपीज, जिससे वो इट्स कॉल्ड द टीयर्स ऑफ द पॉपी, उससे जाकर के आपको आपकी हेरोइन निकलती है। मेरा ये कहना है जब तक उसको टैकल नहीं करोगे तो क्या होने वाला सर, यू हैव टू सेंड इन द आर्मी देयर, ऐसे नहीं होगा। तो सेंट्रल फोर्सेस तो उसमें जब गृह मंत्री गए थे खुद उन्होंने डिप्लॉय किया है ना उधर सेंट्रल फोर्सेस जी। तो इंडिपेंडेंट फोर्सेस टेस्ट मशीनरी के बगैर उन्होंने फोर्स किए, उसके बाद में इंटरनेशनल उसमें कोई इम्प्लीकेशंस है, चाइना के साथ है, बर्मा के साथ है, उसके ऊपर भी काम हो रहा है। तो ये सब काम पब्लिकली बात करके नहीं होते हैं, संदेश खाली कैसा अपने देश का इंटरनल प्रॉब्लम है, ये जो मणिपुर का प्रॉब्लम असल में है इंटरनल प्रॉब्लम, क्योंकि वहां तो हमने सुना है संदेश खाली में भी काफी गैर कानूनी तौर से जो बांग्लादेशी वहां पर रह रहे हैं वो भी बहुत काम कर रहे हैं वहां पे, हमने तो ये सुना है सर। नहीं, बात बराबर है, मगर वो संदेश खाली जो है वो इंटरनल है ना, बॉर्डर स्टेट नहीं है, वो बॉर्डर
एरिया नहीं है, मणिपुर बॉर्डर स्टेट है, तो उसका जो प्रॉब्लम है वो डिफरेंट है, मगर फिर भी उन्होंने अपने गृह मंत्री को उधर बिठाया था ना, 3 दिन बैठे थे गृह मंत्री, उन्होंने खुद जाके सब पोजीशन का जायजा लिया, सब सिचुएशन का, और फिर जो करना था वो इमीडिएटली किया करके, तो उधर का वायलेंस सब ड्यू हो गया ना। प्रदीप जी, यू नो अंबेडकर साहब, मोदी जी रिपोर्ट कार्ड इज एक्सलेंट, बट मल्लिकार्जुन खड़गे राहुल गांधी का कहना है कि व्हाई मोदी गारंटी, अभी ये मोदी गारंटी एक फ्रेज बन गया है, व्हाई मोदी गारंटी। खड़गे साहब कह रहे हैं कि व्हाई नॉट बीजेपी गारंटी, व्हाई नॉट सरकार का गारंटी, बोले कि ये मोदी गारंटी बार करके यू आर ट्राइंग टू टर्न इंडिया इनटू डिक्टेटोरियल ऑटोक्रेटिक और जो बोलते हैं एंटी डेमोक्रेटिक एक लीडरशिप आप प्रोजेक्ट कर रहे हो, बीजेपी इज प्रोजेक्टिंग, प्राइम मिनिस्टर मोदी इज प्रोजेक्टिंग। एंड इट सेज मोदी जी के खुद के स्टेट से जो आते हैं, 25,000 सुइसाइड हुआ है, 500 स्टूडेंट सुइसाइड किए हैं, ये पिछले 3 साल का स्टैटिस्टिक्स है जो सरकार के रिकॉर्ड से मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने निकाला है। तो ये उनका कहना है कि मोदी जी का गारंटी यानी धोखा देने वाली गारंटी, इट इज डिसेप्टिव, डिसेप्शन से भरा हुआ है। अंबेडकर साहब, ये राहुल जी जब बोलते हैं मैं तुमको करके दूंगा, ये मेरा गारंटी है, तो खड़गे साहब को चलता है, और जब मोदी जी बोलते हैं मेरा गारंटी है तो उनको चलता नहीं, ये कौन सा लॉजिक है भाई? ये तो ये कांग्रेस का क्या बोलते हैं सरेंडर लॉजिक है, वो सरेंडर हो गए हैं मोदी जी की गारंटी, वो कहते हैं कि अभी राहुल गांधी प्रधानमंत्री नहीं बने ना इसलिए पर फिर वो कैसे गारंटी दे सकते हैं, इनके पास तो पावर है, इनके पास अथॉरिटी है, वो कहते हैं एक बार प्रधानमंत्री बना दीजिए उसके बाद मैं दूंगा। नहीं नहीं, उन्होंने 10 साल करके दिखाया है, जिस आदमी ने खुद के सरकार जब 10 साल थी तभी कुछ सरकार में हिस्सा नहीं लिया, वो आदमी जब गारंटी देता है तो खड़गे साहब को अच्छा लगता है, और जिस आदमी ने खुद काम किया है, खुद सब एग्जीक्यूट किया है, सब खुद सब प्लान किया है, उस आदमी ने गारंटी दिया तो उनको प्रॉब्लम है, ये तो कोई भी आदमी नहीं सहन कर सकता ना सर, ये लॉजिक ही गलत है। लेकिन यहाँ पर एक और चीज है सर, अगर महाराष्ट्र की बात कर ले तो चलो देश की तो बात हो गई, देश में थोड़ा सा और भी पूछूंगा मैं बाद में जरा, लेकिन जहाँ तक महाराष्ट्र का प्रश्न है, एनडीए की लिस्ट कब तक आ रही है सर? ये सुना है कि काफ़ी आर्गुमेंट चल रही हैं, काफ़ी वाद विवाद चल रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी 37 सीटों से कम लेने को तैयार नहीं, वो कहते हैं 37 में तो हम लड़ेंगे, और दे आर विलिंग टू गिव ओनली 8 सीट्स टू मिस्टर शिंदे एंड 3 सीट्स टू मिस्टर अजीत पवार। अब ये कहाँ तक सच है सर, ऐसी स्पेकुलेशन है, लेकिन उस पर देवेंद्र फडणवीस जी ने ये बोला है कि भाई जहाँ तक मीडिया का सवाल है, मीडिया ने सारा हमारा काम कर दिया, हमें भी करने दीजिए ना थोड़ा सा, ऐसा उन्होंने कहा है, थोड़े तो मजाक करते हुए कटाक्ष करते हुए मीडिया के ऊपर, अगर आप ही सब कुछ अनाउंस कर देंगे तो हम क्या करेंगे? सही बात है अंबेडकर साहब जी, उन्होंने तो परसों अमित शाह जी उसी काम से आए थे जी, और उन्होंने पब्लिक स्टेटमेंट दिया है कि सब हमारा सॉल्व हो गया इशू, अभी उन्होंने कुछ नॉर्म्स लगाए, उस नॉर्म्स के हिसाब से मेरे हिसाब से जो नेक्स्ट मीटिंग है पार्लियामेंट्री बोर्ड की वो 9 तारीख को कोई ना कोई डिसीजन होगा, उसका तो ड्यू प्रोसेस है, उस प्रोसेस को ये पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स में निटिग्रिटी तो रहती है, एक आदमी ने एक बोलना, दूसरे आदमी ने दूसरा बोलना, ये तो चलता है ना सर, पॉलिटिक्स है आखिर में। लेकिन पहली बार हम लोगों ने देखा जो आपकी पहली लिस्ट आई 195 की, उसमें उत्तर प्रदेश में और बंगाल में सर 3 लोगों ने मना कर दिया लड़ने से, 2 लोगों ने मना कर दिया, एक की सीट आपने खुद वापस ले ली, वो बाराबंकी के जो MP थे रावत साहब, उनका कोई अश्लील वीडियो निकल गया तो उसकी सीट वापस ले ली गई, बाकी 2 जो थे टिकट वाले, एक पवन सिंह जी थे और एक का नाम मुझे याद नहीं है, एक तीसरे जो थे, उन्होंने कहा कि यार भाई मुझे माफ कीजिए मैं लड़ नहीं सकता। ये शायद पहली बार हुआ होगा सर कि किसी का लिस्ट में नाम आ गया और उसने कह दिया होगा यार मैं नहीं लड़ सकता, इसके पीछे क्या वजह है सर? नहीं, ऐसा है कि लिस्ट में नाम आने से पहले उस आदमी से बात तो होती ही रहेगी जी, तो ऐसा तो नहीं है कि बात नहीं किए, मैं वही पूछ रहा हूँ अंबेडकर साहब, आई एम आस्किंग द सेम थिंग, हाउ कम? नहीं है, ऐसा कभी कभी होता है, उसके कोई सिचुएशन बदलती है, कोई सामने चीज आती है, जैसा किसी का वीडियो आ गया, ऐसा उसको कोई इंडिकेशन मिला रहेगा तो उस हिसाब से उसने बोला रहेगा, ये तो होता है ना, कोई आदमी अच्छा लगा मगर वो अच्छा है मगर उसका कोई पर्सनल प्रॉब्लम है तो वो नहीं बोलता है, तो उसमें क्या कर सकते है, ये तो। और यहाँ पर एक और चीज है सर, समाजवादी पार्टी एंड कांग्रेस पार्टी एंड वन और टू अदर रिलेटेड पार्टीज, उन्होंने एक नई चीज वो सामने लेकर आए, PDA, वो कहते हैं हमारा PDA जो हमारा कॉम्बिनेशन है, यानी पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक, ये दिस इज द न्यू थिंग दैट दे हैव कम विद, और वो कहते हैं कि PDA के तहत हम उत्तर प्रदेश में 80 में से कम नहीं तो 70 सीटें जीतेंगे और भारतीय जनता पार्टी का सफाया कर देंगे,
ऐसा उन्होंने कहा है। इसके बारे में कुछ कमेंट करना चाहेंगे सर आप? ये गठबंधन का ये हमेशा का रहता है कि वो जातिवादी समीकरण पे जाते हैं, और भाजपा का हमेशा का रहता है कि वो विकास के ऊपर चलता है। तो उधर डबल इंजन की सरकार है, उसका विकास लोगों को दिख रहा है, तो उन्होंने कोई भी समीकरण बनाए, वो जातिवाद के ऊपर रहो, वो अगले या पिछड़े में रहो, या अल्पसंख्यक बहुसंख्यक के रहो, उसको कोई चले, कोई मतदाता पूछता नहीं है, क्योंकि मतदाता को खुद का भविष्य चाहिए। ये उनको जो समीकरण है उससे उसका भविष्य बनता नहीं है, जो देश का डेवलपमेंट होगा, जो देश का विकास होगा, तो उसका भविष्य बनता है। और महिलाओं के महिलाओं में आजकल इतना उत्साह है, आप संदेश खाली में या कोलकाता में जब मोदी जी गए थे तब आप देखते रहेंगे, तो महिला इतनी जोर में चल रही है और बीजेपी को इतना जोर से मान रही है। तो मेरा तो है कि उन्होंने कुछ भी बोलने दो, जो चीज बीजेपी बोलती है कि हम सब सीट लेके जाएंगे उत्तर प्रदेश में, वो पूरा होगा। यू नो फडणवीस साहब ने जिस प्रकार से शरद पवार जी का आलोचना किया, जब शरद पवार जी ने सुनील शेलके जी को बोल दिया कि शरद पवार जी क्या है आपको मालूम पड़ेगा, यानी इट वॉज अ डायरेक्ट थ्रेट टू सुनील शेलके जी, एंड सुनील शेलके जी इज फ्रॉम द अजीत पवार ग्रुप। तो आर वी सीइंग दिस काइंड ऑफ टेंडेंसीज कमिंग अप? फडणवीस जी ने ही सेड कि इट डजंट लुक गुड फॉर शरद पवार जी के स्टेचर के हिसाब से, जिस प्रकार से थ्रेट करना वो ठीक नहीं लगा फडणवीस जी को। और दूसरे आपको और एक प्रॉब्लम है कि रामदास कदम जिस प्रकार से आलोचना कर रहे रविंद्र चौहान जी का, बोले बोले कि हमारे बच्चे का इसमें इंटरफेयर कर रहे हैं उनको सीट। तो हाउ डू यू सी फडणवीस जी ने बोले कि रामदास जी ठीक है हमेशा बार बार बोलते रहते हैं, फडणवीस ने हर जगह अपने टिप्पणी और थोड़ा एग्रेसिव तरीके से, चाहे वो शरद पवार जी का आलोचना करना हो या रामदास कदम को ये बताना हो कि वी आर नॉट वरीड, वी आर नॉट स्केर्ड, उस ढंग के भाषा पहली बार हम बहुत सालों के बाद फडणवीस जी को एग्रेसिव अप्रोच देखने को मिला है। हाउ डू यू सी दैट अंबेडकर साहब? ऐसा है कि कोई दूसरे पार्टी का नेता इनके हमारे साथ जो आदमी है उसको धमकी देता रहेगा तो उनको एग्रेसिव होना ही पड़ेगा ना, ऐसी धमकी कौन सुन के लेगा। और फडणवीस जी का ये खासियत है कि वो पूरा ग्राउंड रिपोर्ट्स रखते हैं खुद के पास में, और ग्राउंड रिपोर्ट के साथ बात करते हैं वो, इसीलिए उन्होंने ये दोनों नेताओं के बारे में बात किया। हैव यू सी अभी नेशनल पॉलिटिक्स में मल्लिकार्जुन खड़गे साहब और राहुल गांधी बार बार जो अग्निवीर स्कीम का आलोचना कर रहे हैं, ये राहुल गांधी जी का कहना है कि अग्निवीर इज नॉट लाइक्ड बाय द यूथ, यूथ पसंद ही नहीं करते अग्निवीर स्कीम को, ये सिर्फ अडानी लाइक करते हैं, हर चीज को अडानी इन्वॉल्व कर लेते हैं। बोले कि सैनिक का पेंशन और कैंटीन फैसिलिटीज छीनना, दे वॉन्ट टू छीनना चाहते है सरकार, मोदी सरकार वॉन्ट्स टू टेक अवे दिस प्रायोरिटी, दिस एब्सोल्यूट गिफ्ट्स टू द सैनिक्स, अबाउट सैनिक पेंशन है, कैंटीन है, फैसिलिटीज निकाल कर और ये पूरे अडानी को फेवर करने के लिए, क्या आई डोंट नो क्या अडानी को किस प्रकार से, बिकॉज आजकल जिस एग्रेसिव मोड में राहुल गांधी जी बात करते हैं, हर बात में अडानी जी को ला करके सरकार को खड़गरे में खड़ा करते हैं, तो हाउ डू यू सी इट नाउ? दिस अग्निवीर इज अ वेरी इमोटिव इशू है, हाउ डू यू सी दैट अंबेडकर साहब? सर आपने यदि कोई राजकीय विश्लेषक को अच्छे जैसे प्रशांत किशोर जी है सुना रहेगा, तो उनका जो यात्रा है पूरा फेल्यूर है, और उनका टाइमिंग तो बहुत बुरा है, क्योंकि जिस टाइम में उन्होंने आगे का प्लानिंग करना चाहिए था और इलेक्शन की स्ट्रेटेजी करना चाहिए थी, तब वो बालिश बड़बड़ करते हुए देश में घूम रहे, ये तो उनका फेल्यूर है पूरा टोटल, ये यात्रा फेल्यूर है, राहुल गांधी फेल्यूर है, उसकी पॉलिसीज फेल्यूर है, तो उनको कुछ ना कुछ बोलना है, क्योंकि सामने जमा किए हुए लोग रहते हैं, उनको एंटरटेन तो करना पड़ेगा ना। तो ही इज द बिगेस्ट एंटरटेनर एंड ही इज द बिगेस्ट वोट कैचर फॉर बीजेपी, क्योंकि लोगों को उनका जो भाषा है उसका खोखलापन जब समझ में आता है तो लोग बोलते हैं अरे यार इसको तो कुछ आता नहीं है, चलो हम मोदी जी को ही वोट देंगे, तो वो हमारा ही काम कर रहे हैं, हमको कोई उसका चिंता नहीं है। 13 मार्च को आदरणीय सम्मानीय राहुल गांधी जी बहुत बड़ी सभा लेने वाले हैं शिवाजी पार्क में मुंबई के, और ये कहा जा रहा है कि ये शिवाजी पार्क की जो सभा होगी ये सबसे बड़ी सभा होगी। साथ साथ में ये भी कहा जा रहा है कि पटना के गांधी मैदान में अभी जो इंडिया अलायंस की रैली हुई वो बहुत ज़बरदस्त थी, और वो देखने में भी लगता था, बिकॉज आई हैव बीन देयर, आई डोंट नो व्हेदर यू हैव बीन देयर नॉट, पटना का गांधी मैदान बहुत बड़ा है सर, बहुत बहुत बड़ा, मतलब बहुत, ज़्यादातर भरता नहीं, इस बार एक्चुअली भरा हुआ था।
तो क्या ये लोग सिर्फ देखने आए थे और वोट ये बीजेपी को देंगे, या ये क्राउड जो है ये असल में तब्दील होगा वोटों में, ये बताएं सर अंबेडकर साहब। जब तीन चार पार्टी मिलके एक इतनी सभा कर सकते हैं तो बीजेपी अकेली इतनी बड़ी सभा करती है, तो ये तो फर्क होने वाला है ना। तीन चार पार्टी सब अपना जो ताकत है वो लगा के कोई सभा कर रही है तो उसमें क्राउड दिखेगा। अभी महाराष्ट्र में जब उद्धव ठाकरे को खुद का क्रेडिट बचाना है तो उद्धव ठाकरे जी खुद का पैसा खर्चा करके सभा का तो गर्दी करेंगे, ये गर्दी सब वोट में तब्दील होगी ऐसा मुझे बिल्कुल लगता नहीं है। क्योंकि आजकल वोटर का एक ही मायना है कि पैसे चाहे भले तुम किससे भी लो, किसका भी ये तुम खाना पीना खाओ, मगर वोट जो है वो खुद के हित के लिए देता है। ये इंडियन वोटर इज वेरी वाइज और उसके ऊपर हमको भरोसा है। यू नो अंबेडकर साहब, 2014 से हम लोग देख रहे हैं कि मोदी जी और बीजेपी एडवर्सिटीज को अपॉर्चुनिटीज में बदलते हैं। आपने एडवर्सिटी खून के सौदागर, मौत के सौदागर, आप एडवर्सिटी आप पे आए, आपने उसको चेंज कर दिया। मोदी साहब 2014 चाय वाला बोलने के बाद पूरे देश ने कंधे पर बिठाकर मोदी साहब को 2014 में लेके आया। चौकीदार चोर है वो भी हो गया और ऐसे लगा कि अब राफेल का दबाव लगने ही वाला है, मगर पूरे बीजेपी के कार्यकर्ता बोला मैं भी चौकीदार। जो एडवर्सिटी आने वाला था आप उसको वापस कन्वर्ट कर दिया अपॉर्चुनिटी में। अब कोई परिवार नहीं है मोदी जी के, आप सब बोलते कि हम मोदी परिवार, तो ये क्या है? ये एडवर्सिटी को अपॉर्चुनिटीज को बार बार कैसे हो रहा है अंबेडकर साहब? ये सर नैरेटिव का लड़ाई है और नैरेटिव का लड़ाई कोई भी मोदी जी के सामने टिक नहीं सकता है, क्योंकि जो भी तुम आइडिया करेंगे उस आइडिया को कैसे उल्टाना हो तुम्हारे ऊपर ही, कैसे उसका यूज करना। तो जब वो मौत का सौदागर उनको बोला गया था सोनिया जी की तरफ से, तो उन्होंने गुजरात प्राइड का मुद्दा निकाला था। जैसे चौकीदार चोर है निकाला तो हम सब चौकीदार बन गए, अभी हम सब मोदी जी का परिवार बन गए। तो ये जो है कि सामने वाले जो कार्यकर्ता है मतदाता है उनको मालूम होता है कि ये कोई भी अच्छे आदमी का कोई भी गलत तरीके से उसकी निंदा करना ये गलत है। ये मतदारों का, भारतीय मतदारों का मानसिकता है, इसको पहचान के मोदी जी ये कर देते हैं और हम सब कर देते हैं। अंबेडकर साहब ये बताएं चलते चलते, महाराष्ट्र की 48 सीटों में आपको क्या लग रहा है एनडीए की कितनी आएंगी? सर 45 45 45। वाह, मतलब पिछली बार 41 आई थी, इस बार चार और। लास्ट टाइम यू वन 41 सीट्स, सो दिस टाइम 4 मोर। यस, एंड आपने कहा 9 तारीख को शायद मीटिंग है, तो लिस्ट आ जाएगी 10-11 तारीख तक आ जाएगी महाराष्ट्र की, हो सकता है। Right. उसका जो टाइम शेड्यूल है वो पहले अनाउंस नहीं होता है जी, वो जब होता है तो इमीडिएटली अपने सबको मालूम पड़ता है। माशाल्लाह। सो सर ये बताएं कि पूरे देश में 370 बीजेपी की के? यस, 370 बीजेपी, 400 एनडीए। क्या बात है सर। अंबेडकर साहब बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे से जुड़ने के लिए। थैंक यू वेरी मच सर। जय सियाराम। थैंक यू। गॉड ब्लेस यू ऑलवेज। वंडरफुल। Whenever you are in Mumbai, please come and visit us. Thank you so much. Yes, sir. Yes, sir. Great yes, pleasure sir. As always talking to you. Thank you so much, yes. Mr. Ambedkar. Thank you, sir. God bless you, sir. Bye-bye. Bye. Well, you don't expect the BJP to say anything else. They will, once Mr. Modi has said 370, everybody is going to say 370. Whether it's going to be 370 or 200 or 250 or 150, God knows. But that's the way it is. But sir, the sequence of events, जो हम लोग कहते हैं कि डेवलपमेंट हो, कांग्रेस विल डिस्ट्रीब्यूट इट। सो इफ यू सी लास्ट 3-4 महीने में, चाहे वो अटल सेतु हो, चाहे द्वारका के ये है, चाहे वो मेट्रो अंडरग्राउंड मेट्रो जी, अंडर वाटर मेट्रो है कोलकाता में, तो अलग अलग चीज जो देख रहे हैं, वी सीइंग डेवलपमेंट। आई डोंट नो हाउ यू नो, बट डेवलपमेंट इज फाइन, बट द ओनली थिंग, कोई धब्बा भी नहीं लग रहा है। पहले राफेल भी ट्राई कर दिया कि राफेल ये है चौकीदार चोर है, वो भी लग नहीं रहा है वो। आई डोंट नो व्हाई दैट्स अ क्वेश्चन। इट डजंट स्टिक। राजीव गांधी जी व्हेन इज इन हिज करियर पीक, बॉफर्स के धब्बा लग गया एंड देन हिज रेटिंग्स केम क्रम्पलिंग डाउन। दैट्स बिकॉज़ ही वाज नॉट एबल टू टर्न इट अराउंड। He was not able to turn it around the way Modi has been able to do it. And at that time, there was no social media. There weren't so many channels. If you remember, there wasn't any channel at all. There was only Doordarshan, and they had control over Doordarshan, and they were still not able to control the narrative, which speaks volumes. After Rafael and Anil Ambani ko jis prakar se tag kiya tha, it was like this. Ab gaye, ab Modi ji gaye. So, I don't. ऐसे लग रहा था कि Anil Ambani, Rafael,
मोदी जी अब राफाल डील, द राफाल डील, द राफाल इज अ वेरी गुड एयरक्राफ्ट, द होल वर्ल्ड वांट्स अ राफाल, एंड आई बट देन ही एज यू से पूरा ओवरटर्न कर दिया उसको, राइट right.